आज सुबह से मुझे मेरे बचपन की बड़ी याद आ रही थी, क्योंकि ये जो नाश्ता है वो मुझे मेरी मम्मी बना के दिया करती थी स्कूल में, मेरी नानी की रेसिपी। तो आज वही रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हेलो एवरीवन, मैं हूँ आपकी होम शेफ हीर। हीर्स वेज कुकिंग में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं मिलेट का पराठा, वो भी हेल्दी और तीखा। मेरी मम्मी से कहते थे कि ये तीखा पराठा है, ध्यान से खाना। और बिलीव मी, बनाने के बाद या खाने के बाद बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा, बल्कि बच्चे खा के खुश हो जाएंगे अगर आप इसे स्कूल में बना के देंगे या सुबह के नाश्ते में बनाएंगे। कुछ नहीं, बिल्कुल बेसिक सी घर की चीजें डाली है इसमें और आटा बांध दिया है। आपने देखा वीडियो में मैंने कैसे जीरे, लहसुन, सिंगदाने और हरी मिर्ची को सौते कर दिया एक कढ़ाई में थोड़े से तेल के साथ, और क्या उसे ग्राइंड कर दिया हरा धनिया डाल के। अब लिया यहाँ पर ज्वार का आटा और उसमें मैंने ये मसाला डाल दिया। ऐड करें उसमें थोड़ा सा नमक और 2 चम्मच जितना घी, देसी घी। और आटा आप बांध दें गरम पानी से। मैंने गरम पानी उसमें किया जिस कढ़ाई में मैंने इसका बैटर रोस्ट किया था, तो उसका मसाला भी पूरा अच्छे से उसमें हो जाएगा। हल्का सा गर्म पानी करके आप इसे आटा बांध दें, क्योंकि ज्वार का आटा अगर आप गर्म पानी से बांधेंगे तो बहुत ही अच्छा सॉफ्ट बनता है। और वैसे भी ये ग्लूटेन फ्री है, हेल्दी भी, न्यूट्रिशियस भी। बोलिए, है ना बढ़िया सा नाश्ता? आप भी बना के अपने बच्चों को कल दीजिए और मुझे बताइए कि कैसा लगता है। कैसे है नहीं, हम अपनी बचपन में काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी खा चुके हैं जो कभी कभी याद नहीं रहती, और याद आती है तो दिल होता है कि हम वही चीज़ें अपने बच्चों को भी बनाकर खिलाएं। चलिए अब इसे हम बेलकर तवे पर लगाएंगे। हो सके तो थोड़ा सा तेल का कम इस्तेमाल करें। इस तरह से अगर आप ब्रश लगा के थोड़ा सा करेंगे तो ये आधे चम्मच से भी कम डलेगा। और हाँ, हो सके तो पराठे को भी आप बिना तेल के ही सेकें। नीचे उतार के आप उन्हें घी लगा के दे या मक्खन सफ़ेद लगा के दे, या जो आपको अच्छा लगे। देखिए पराठा कैसे दोनों तरफ से सिक रहा है ना? वैसा ही सॉफ्ट रहता है जैसे नॉर्मल चपाटी रहती है। आप चाहें तो इसे अचार के साथ, दही के साथ, पापड़ के साथ या मिर्ची के साथ जो तीखी नहीं रहती उसके साथ सर्व कर सकते हैं। मैं जब स्कूल लेके जाती थी तब मेरी मम्मी मुझे पापड़ या अचार के साथ देते थे, और घर पर खाती थी तो यही चीज़ मुझे दही के साथ मिलती थी। है ना डिलीशियस सा हेल्दी नाश्ता? बिल्कुल 5 से 7 मिनट में बनके रेडी हो जाता है, वो भी ग्लूटेन फ्री और हेल्दी। आप मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने सभी फ्रेंड्स के साथ। चलिए